सो गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। गुड इवनिंग मैम। गुड इवनिंग। गुड आफ्टरनून। यस, सो लेट अस स्टार्ट विथ द नेक्स्ट ट्यूटोरियल। इट्स नॉट कंपलसरी, मतलब ऐसा नहीं है कि आगे का चैप्टर करेंगे तो ही ये कर पाएंगे। आई हैव टू एक्सप्लेन यू वन स्मॉल थ्योरी एंड बेस्ड ऑन दैट वी विल बी सॉल्विंग द सम्स। That theory is known as an Compton effect, right? So I'll tell you a very good derivation is there. People who are having Avandulu, no, they can just refer it. A very good theory derivation of Compton effect that is there in Avandulu in atomic physics section. Yeah, definitely. First, let me explain you. I will share the PDF of tutorial, but उससे पहले थोड़ा explain कर दूँ. राइट, व्हाइल यू सॉल्व द सम ना, जब सॉल्व करोगे तब मैं आपको शेयर कर दूंगी। ओके, सो डोंट वरी। आई थिंक एक्सप्लेनेशन एक घंटा लगाएगा ऐसा मुझे लग रहा है। सो लेट अस सी। सो इन द एटॉमिक फिजिक्स सेक्शन, इफ यू हैव परचेज अवंदलु बुक, दिस थ्योरी इज देयर, वेरी गुड डेरिवेशन ऑफ द थ्योरी इज देयर। वी आर नॉट गोइंग टू सी द डेरिवेशन because it's not a part of our theory section. Initially this atomic physics was there in our syllabus, but now it is not there. So during that time we used to explain, abhi thoda lectures kam ho gaye, do ki jagah teen ho gaye, isliye humne thodi theories jo hai wo cancel kar di hai, matlab it's we removed it from our syllabus officially, cancel kar di matlab. So this was one of the theory of Compton effect which we used to study in quantum mechanics ka ek separate chapter hi tha pehle. Okay, so now let us move on to the point. Now we know that whenever the radiation interacts with the matter, there are several processes involved, right? Say for example, the interaction of radiation with the matter results in the production of x-rays, right? The x-rays are emitted whenever there is an interaction of radiation with matter. You have an photoelectric effect which you must have studied. The photoelectric effect occurs when the radiation interacts with the matter. There is an effect known as an pair production when there is an interaction of radiation with matter, and the next process is the Compton effect, right? So this Compton effect is an important effect which is widely used in material science for determining the structure of any material. And if there are any defects, if there are any dislocations present in the material, present in the structure, then that these dislocations can also be pointed out by using this effect. Now what is the Compton effect? Let me start with a simple example. Suppose I am having a stationary body, a stationary object. Okay, let us say that I am having a carbon block. Let E0 be the energy of that object, and let me draw an horizontal axis. The body is at rest, the carbon block is at rest. Let us say that x-rays, yeah, any radiations, they are falling on these graphene blocks, graphene block, yeah, carbon block. Let the energy of the initial radiation be h nu, E equal to h nu. Let me say that let its wavelength be lambda, let its momentum be p. I am having a stationary object, let us say carbon block is there. The radiations are allowed to fall on this carbon block. So initially when this body is stationary, the velocity of the electrons, free electrons of this object will be zero. Now I have a radiation of wavelength lambda falling on this object. Now when these radiations, they fall on the object, some of the radiations will be reflected. Okay, let us see that the angle at which
the radiations are reflected, let it be theta. Okay, the angle theta is formed with the incident axis, जो हमने assume की, right? And these are the reflected radiation, and let its wavelength be lambda dash. Okay, the radiations are falling on the object. When they fall on the object, some of the radiations are reflected at an angle theta with a wavelength lambda dash, such that I will explain you this this comment, such that lambda dash is greater than lambda. Okay, now when this radiation is falling on the graphene block, some of the energy of the radiations that are used up in removing the surface electron of the atom. Because when the radiation falls on this body, the electrons are also released from the surface of the atom, and let that angle be phi. Jo electron surface mein se nikal rahe hai, that electron we are telling as a recoil electron. The electrons that are emitted from the carbon atom. So what is happening? Due to some energy being used up in taking out the electrons from the surface of the atom, there is fall in the value of the energy of the reflected radiations, right? ये lambda बढ़ गया, मतलब इसकी energy कम हुई. क्यों energy कम हुई? Because some of the energy is lost in taking out the electrons from the surface of the atom, right? So this effect was given by a scientist named Compton in the form of the equation, and he gave the equation delta lambda is equal to, this is known as a lambda shift, change in the wavelength, right, which is equal to lambda dash minus lambda equal to h upon m0c, mass of an electron, mass of the particle, 1 minus cos theta. Theta is the angle at which the radiations are reflected, right? So what he told, that the wavelength of the scattered radiation is larger than the wavelength of the incident radiation. When any radiation is allowed to fall on a stationary body, at that time the wavelength of the scattered radiation is greater than the wavelength of the incident radiation. And this lambda, you can see, it doesn't depend upon the intensity of the incident radiation, but it depends on theta, that is, it depends on the scattering angle. This effect is known as an Compton effect. In this equation, h upon m0c is denoted by lambda c, and lambda c is known as the Compton wavelength. So I can write this as lambda c 1 minus cos theta also, right? So delta lambda is equal to, you are supposed to remember this equation, jo bhi radiation scattered hue hai, matlab reflect hue ya scatter hue hai, the wavelength of that radiation is always greater than the incident radiation. The energy loss will be used up in removing the electron from the surface of the atom. जो इलेक्ट्रॉन मटेरियल में से बाहर निकल रहे हैं स्टेशनरी, दैट इलेक्ट्रॉन वी आर टेलिंग एज अ रिकॉइल इलेक्ट्रॉन, राइट? सो व्हाट कॉम्प्टन डीड इज वेरी गुड डेरिवेशन, बहुत इजी है, आप अगर अवंदुलु है तो आप देख सकते हो एक बार. व्हाट ही डीड वाज, फर्स्ट ही अप्लाइड द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, एनर्जी बिफोर कोलिजन इज इक्वल टू एनर्जी after collision. Then what he did, he applied the law of conservation of momentum, momentum before collision and momentum after collision. Then he simplified it, and finally he derived this equation. Teen step hai, thoda lamba derivation, but these three are the important steps: law of conservation of energy, law of conservation of momentum, and then he has substituted one in the other equation and simplified it for delta lambda. Okay, so he got this equation when lambda c is known as an Compton wavelength, right? So now this is the theory. Now what is the practical use of this effect?
एक्चुअल में क्या होता है, यू हैव जिसकी भी आपको प्रॉपर्टी डिटेक्ट करनी है, राइट, इट विल बी कैप्ट इन अ मशीन, सैंपल होल्डर करके आता है इन द मशीन, सो यू विल बी कीपिंग द सैंपल ऑन द सैंपल होल्डर. यहाँ पे आपके पास डिटेक्टर होगा. ओके, नाउ सपोज इफ आई हैव टेकन NaCl, मुझे NaCl का कुछ स्ट्रक्चर डिटरमाइन करना है, तो व्हाट आई विल डू इज NaCl की कोई स्टैंडर्ड पैटर्न अवेलेबल है. ओके, सो आई विल कंपेयर माई रिजल्ट विद द स्टैंडर्ड पैटर्न ऑफ NaCl. सो व्हाट आई विल डू कि डिटेक्टर में जीरो पे रखूंगी, देन आई विल प्लॉट द ग्राफ ऑफ, यहाँ पे कुछ स्कैटरिंग एंगल लेते हैं एंड हियर आई विल बी टेकिंग थीटा, दैट इज द स्कैटरिंग एंगल, एंड या इसमें उल्टा होता है, आई विल बी टेकिंग लैम्बडा हियर एंड इंटेंसिटी ऑन द वाई एक्सिस, राइट. नाउ देन आफ्टर व्हाट आई विल डू इज आई विल चेंज द एंगल थीटा. ओके, हेलो, हाँ, ओके, सो एट अ जीरो डिग्री, ओके, डिटेक्टर में यहां पे रखूंगी, और ये जो डिटेक्टर है ना वो 180 डिग्री तक ऐसे रोटेट करे, ऐसा में मींस देयर इज एन अरेंजमेंट इन द मशीन. सो एट व्हेन द एंगल इज जीरो आई विल हैव सम व्हाट यू से इंटेंसिटी. ओके, कुछ रेडिएशन यहाँ पे डिटेक्ट होंगे, बिकॉज ऐसा नहीं है कि वो थीटा पे, 3D में आप समझो तो इट विल बी स्कैटर्ड इन द डिफरेंट डिरेक्शन स्टार्टिंग फ्रॉम 0 to 360 degree, राइट. सो दिस डिटेक्टर कैन मूव टिल 180 डिग्री. ओके, सो व्हेन योर डिटेक्टर इज एट 0 degree, योर डिटेक्टर विल डिटेक्ट द रेडिएशन दैट आर एमिटेड एट 0 degree. कई रेडिएशन ऐसे होंगे वो सीधा ही हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे ही पास होंगे, सो दैट रेडिएशन विल बी डिटेक्टेड बाय द डिटेक्टर एंड आई विल गेट सम इंटेंसिटी. ओके, तो समझ लो कुछ मिला कुछ नहीं मिला, मुझे एक स्ट्रेट लाइन ही मिली, देन आफ्टर आई विल चेंज द एंगल, आई थिंक यहाँ पे थीटा लेते हैं, देन जीरो से सपोज डिटेक्टर को 30 degree या 10 degree पे ले जाते हैं, सो एट 10 degree आई गॉट सम रेडिएशन, सो दैट विल बी डिटेक्टेड बाय द डिटेक्टर, और ये कंटिन्यूअस होगा. ओके, 0, 1, 2, 3, 10 ऐसे, देन नेक्स्ट आई एम टेकिंग एट से फॉर एग्जाम्पल 20 degree, सो 20 degree आई गॉट द रेडिएशन, कुछ ऐसा मिला मुझे. ओके, कंटिन्यूस मुझे लेना पड़ेगा तभी ऐसे पीक मिलेगी, देन आई वेंट टू 25, 30, देन अगेन 35 पे मुझे कुछ ऐसा मिला. ओके, सो आई गॉट सम रेडिएशन एंड दैट रेडिएशन आर इंटेंसिटी, ऐसे मुझे कुछ XRD में डिटेक्टर पे मुझे ऐसी पीक मिलती होगी. What I will do is, I will be having some standard data. Okay? NaCl है, मुझे पता है कि भाई ये NaCl है, तो NaCl का कुछ standard data आता है. Okay? Internationally it is available. कि भाई if it is an NaCl, यहाँ समझ लो 30, तो 35 पे कुछ peak मुझे मिलनी चाहिए. Okay? फिर 40 पे I must have a peak. Then say 90 पे I must have a peak. So I will compare with the standard data. अगर ये सब peaks 35 पे मुझे इतनी इंटेंस पीक मिलती है, एक्स इंटेंसिटी वाली, वाई इंटेंसिटी वाली पीक्स मिलती है, देन आई कैन कंफर्म दैट ये कुछ NaCl है. अगर इसके अंदर इम्प्यूरिटी है, देन व्हाट हैपेंस कि इंस्टेड ऑफ गेटिंग द पीक एट 35 ना, मेरी पीक शिफ्ट हो जाएगी हायर एंगल पे या लोअर, 35 की जगह 40 पे ये बड़ी वाली पीक मिलेगी, से फॉर एग्जाम्पल, राइट. सो ऐसे कंपेरिजन करके यू कैन फाइंड, यू कैन नो अबाउट दी स्ट्रक्चर, कि भाई इज इट हैविंग अ प्योर स्ट्रक्चर या इसके अंदर कुछ इम्प्यूरिटी है. वो इम्प्यूरिटी फाइंड करने के लिए भी यू हैव सम अदर मैथड, बट हियर एज वी आर कंसर्न्ड विद द कॉम्प्टन इफेक्ट, वी विल फोकस ऑन द कॉम्प्टन इफेक्ट ओनली, राइट. एंड अनदर थिंग इज एवरी टाइम वेन एवर देर इज अ कॉम्प्टन इफेक्ट ना, यू विल बी हैविंग द मेन कंपोनेंट लैम्बडा, यहाँ पे इंटेंसिटी, ओके, एट 0 degree. Now when I change the angle ना, तो एंगल के साथ साथ सपोज जीरो पे मुझे एक ही पीक मिलेगी. Now when I go to 20 or 30 ना, I'll be getting initial component and another one will be the scattered component. तो एक lambda denote करेगा, ये दूसरा जो है वो lambda dash denote करेगा. इसका difference will be equal to delta lambda. उसी तरह से फॉर एग्जाम्पल 50 पे जैसे जैसे स्कैटरिंग एंगल बढ़ता है ना, तो द डिस्टेंस बिटवीन द पीक गोज ऑन इंक्रीजिंग,
ये लेमड़ा होगा, ये लेमड़ा डैश होगा, सो दिस विल गिव मी डेल्टा लेमड़ा. एट जीरो देर विल बी नो स्कैटरिंग कंपोनेंट, बट एज यू इंक्रीज द एंगल द स्कैटरिंग कंपोनेंट लेमड़ा डैश डिस्टेंस बिटवीन लेमड़ा एंड लेमड़ा डिफरेंस बिटवीन लेमड़ा एंड लेमड़ा डैश goes on increasing and increasing, and at 180 degree, right, you can see that the radiations are reflected back, so there you will be getting the maximum reflections. Okay, sums jaise aayenge I will be explaining you, don't worry, ki at a maximum scattering angle you will be having the maximum radiations reflected back, right? So slowly, slowly, when the sum come, we will be seeing it. Fine. But in short, we will be dealing with this equation. Okay. Lambda c, delta lambda is equal to lambda dash minus lambda, which is equal to h upon m zero c one minus cos theta. Is it okay? थोड़ा समझ में आया? अभी इसका application बहुत सारे sum हम करने वाले हैं. So application जब लोगे तब आपको उसको I think ऑलमोस्ट सब समझ में आ जाएगा. फाइन. सो गए? नो मैम. ओके, लेट मी एंटर करते हैं. आई एम जस्ट पार्ट यहां पे करती हूं मैं. आई हैव दिस इक्वेशन delta lambda equal to lambda dash minus lambda, which is equal to lambda c 1 minus cos theta. See, sometimes you will be asked to find the Compton wavelength of electron. What is the Compton wavelength? Lambda c. But kiski Compton wavelength mujhe chahiye? Electron ki. And what is lambda c? H upon mc, right? So if you are asked to find the Compton wavelength of an electron, I'll be using this formula h upon mc. So yahan pe mass aap kiska loge? You will be taking the mass of the electron, right? So can you please find kya aa raha hai? H is the Planck's constant, m is the mass of the electron and c is the velocity of the light. So can you please find it? कभी कभी ऐसे सम सब ये ऑनलाइन हुआ है ना, तब से यू इट मे बी आस्क मल्टीपल चॉइस में या ऐसा. जीरो पॉइंट टू फोर टू सेवन यूनिट वो मल्टीप्लाई करना बाकी अभी वो पावर मुझे कुछ ऐसा मिल रहा है. टू पॉइंट फोर टू 6 into 10 to the power minus 12 meter. You remember this, huh? तो ऐसा है तो कहीं लिख के रखना आप कि इलेक्ट्रॉन की कॉम्प्टन वेवलेंथ कैसे फाइंड करते हैं या उसकी वैल्यू क्या होती है. मास इज 9.1 into 10 raised to minus 34, right? उसी तरह कॉम्प्टन वेवलेंथ ऑफ प्रोटोन एच सॉरी लेमडा सी पी सेम इक्वेशन बट यू विल बी टेकिंग द मास ऑफ द प्रोटोन एंड वेलोसिटी ऑफ द लाइट एंड दिस कम्स आउट टू बी 1.321 इंटू 10 रेज टू माइनस 15 मीटर.
अभी के लिए इफ यू विश यू कैन जस्ट राइट एंड देन आफ्टर यू कैन क्रॉस चेक इट, यू कैन वेरीफाई इट. लिख दो आंसर अभी, बाद में आप वेरीफाई कर लेना, आंसर आ जाता है. ये आइडियल आंसर है, इवन इन अवधूर ऑल्सो डायरेक्टली इट इज गिवन. एक इक्वेशन रह गई. समटाइम्स यू विल बी आस्क्ड टू फाइंड द एनर्जी ऑफ द स्कैटर्ड फोटोन. सो वो तो इजी है, ई डैश इज इक्वल टू, फोटोन की एनर्जी फाइंड करनी हो तो ई डैश इज इक्वल टू एच सी बाई लेमड़ा डैश, और एनर्जी ऑफ द इंसिडेंट फोटोन सो ई विल बी एच सी बाई लेमड़ा, एंड फ्रॉम दैट यू विल बी आस्क्ड टू फाइंड द energy of the recoil electron. So energy of the recoil electron will be denoting by ER, and ER is E minus E dash. Total energy में से जो भी energy scattered हुई वो minus करोगे तो recoil energy ने जो भी energy gain की, right? Total energy is equal to E dash plus ER. E dash जो है वो scattered radiation की energy है, and ER जो है वो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है, सो दैट विल बी इक्वल टू ई. सो माई रिकॉइल एनर्जी विल बी इक्वल टू ई माइनस ई डैश. ठीक है, ये ऐसे सम्स भी मीन्स देर आर फ्यू सम्स बेस्ड ऑन दिस. ओके फाइन, कैन वी मूव ऑन टू द ट्यूटोरियल्स. प्रोटॉन का मास अगर चाहिए तो 1.67 into 10 raised to minus 27. If you require the mass of the proton, 1.673 into 10 raised to minus 27 in kg. इसमें सम्स सॉल्व किए हुए नहीं है, सो के कर लेंगे. चलो इसको एस्केप कर देते हैं. टाइम वो 4:38 हो गया. जस्ट अ मिनट, इस कार्ड सी, लेट अस गो टू द फर्स्ट सम. आई विल मेल यू, थोड़ा टाइम दो मुझे. प्रूव दैट the photoelectric effect depends on the frequency and not on the intensity of the light. So I have written the hint. What you need to write is, you have to write the importance of the threshold frequency. Kinetic energy is equal to h nu minus pi zero wali equation se aap explain kar sakte hain, right? So what I want is you do it this by yourself. Theory hai, do line hi likhni hai aapko, wo to aap log likh paoge. Theek hai, kar loge na khud. थ्योरी है तो दैट यू विल बी एबल टू राइट. इसे लग क्यों नहीं होता, ठीक है चलो कोई बात नहीं. अ फोटोन एंड एन इलेक्ट्रॉन, आई एम गोइंग टू द सेकेंड सम. अ फोटोन एंड एन इलेक्ट्रॉन बोथ हैव अ वेवलेंथ ऑफ 1 नैनोमीटर. सो व्हाट यू आर गिवन इज, यू आर गिवन द वेवलेंथ ऑफ द फोटोन एंड द वेवलेंथ ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज 1 नैनोमीटर. व्हाट आर द एनर्जी ऑफ फोटोन and the kinetic energy of the electron. You have to find the energy of the photon and the kinetic energy of electron. So I need to go to the PowerPoint. Abhi dekhte hai, slide chalu hui ki nahi. Yaar. Theek hai, chalo. So I have to see the question PDF. A photon and electron both. So this is your sum number 2. So we are at the sum number 2. And what you are given is, you are given the wavelength lambda. E has 1 nanometer. And wavelength of the photon and wavelength of the electron both have 1. And wavelength of the photon, let me write it as pH, it is 1 nanometer.
what you have to find is you have to find the energy of the photon. So energy of the photon, you will be using this formula, simple as I told you, hc by lambda. Okay, the energy of the photon is hc by lambda, and then you have to find the energy of the electron, right? Lambda you are given as 1 nanometer. So energy of electron, which formula you will be using इलेक्ट्रॉन की एनर्जी फाइंड करने के लिए? पी स्क्वायर बाई टू एम. बट पी की वैल्यू तो आपको दी नहीं है, सो व्हाट यू विल डू, काम तो भी तो काम क्या करोगे? You are not given P. P की जगह पे क्या लिख सकते हो? वो चैट बॉक्स में आया है, लेट मी चेक. आप लोग बोलते नहीं हो. What is P? थोड़ा रिकॉल करो. Momentum. Root 2 m k. तो वहां पे अगेन k की वैल्यू रखनी पड़ेगी. इट इज मोमेंटम राइट, बट वॉट यू कैन सब्स्टिट्यूट फॉर P? एच बाय लेमड़ा होता है कुछ? नो. कैन यू राइट एच बाय लेमड़ा इंस्टेड ऑफ पी? अगर कुछ रिकॉल किया हो तो राइट. सो व्हाट आई कैन राइट हियर इज एच स्क्वेयर बाय टू एम लेमड़ा स्क्वेयर. So always remember this. Photon की energy के लिए hc by lambda use करोगे, और people used to make mistakes in this. Electron की energy के लिए you will be using p square by 2m. अभी p नहीं दिया है, तो I am substituting p as h by lambda. So you got this equation. अभी तो आप लोग कर सकते हो, right? Substitute the values hc by lambda and electron के लिए h square upon 2m lambda square and tell me the answer. मेरे पास आंसर से सॉल्व किए हुए नहीं है. 1 नैनोमीटर है यहाँ ऊपर, तो इसके लिए फोटोन के लिए दिस इज द एनर्जी ऑफ फोटोन, दिस इज द एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन. अरे ना, सॉरी सॉरी, हमको फाइंड क्या करना है? यू हैव टू फाइंड दी एनर्जी ऑफ फोटोन एंड इलेक्ट्रॉन ही करना है. ओके, मुझे लगा कॉम्प्टन वेवलेंथ फाइंड. ठीक है, चलो सही है. मैं एक बार क्वेश्चन बता सकते हैं वापस एक बार? क्या था क्वेश्चन? पक्का, ये मेरा अभी चल नहीं रहा है ना, जस्ट वेट. हाँ, कीप रखते हैं. ये कहाँ था? यहाँ पे था ना. ओके, मेरा इसीलिए कुछ डाउटफुल. हाँ, इलेक्ट्रोवोल्ट में एनर्जी आएगी, इसमें मैंने आंसर लिखा है. I don't have the answer. मोमेंटम को एच बाय लैम्डा कैसे लिखा बता सकते? नहीं, पी इज इक्वल टू ई इज इक्वल टू पी स्क्वायर बाय टू एम. पी इक्वल टू एच बाय लैम्डा नहीं होता? इक्वेशन ही है ना, पी इक्वल टू एच बाय लैम्ब्डा. कहां से आया ये? मैं आपको हिंट दूं तो इक्वेशन थी वो,
मैम डी ब्रोगलीज हाइपोथेसिस में था ना ये चीज। हाँ हाइपोथेसिस डी ब्रोगली में था। और एक जगह भी था, मैं मोमेंटम वाले में वो मैं याद कर रही हूँ। आप देख सकोगे डी ब्रोगलीज हाइपोथेसिस में। अब किसने मुझे पूछा था पी इक्वल टू एच बाई लेमड़ा कैसे लिखा वो? मैंने पूछा था, मैं वही चेक कर रहा हूँ, वही देख हाँ रहा यू हूँ। प्लीज चेक इट। वो मतलब वो क्या नाम है वो बुक का, शर्मा वाली, वो अभी आपके पास अगर पढ़ी हो 12th की तो उसमें भी है क्वांटम। मैं चेक करता हूँ, शायद भूल गया हूँ। हाँ होगी हाँ होगी हाँ अरोरा में भी होगा और ये एच सी वर्मा में भी होगा, वो मल्टीपल चॉइस की बुक आती है ना उसमें भी होगा। यस मैम, चेक। यू प्लीज चेक इट। अगर नहीं मिलता है तो मुझे बोलना, मैं ढूंढ लूंगी। मेरे पास एच सी वर्मा तो है, अरोरा भी है शायद, तो आई जस्ट सेंड यू अ फोटोग्राफ फॉर दैट। ओके मैम। सो आर यू गेटिंग दिस आंसर? यू प्लीज अभी यहाँ पे एनर्जी जो आप फाइंड करोगे ना, इट हैज टू बी इन इलेक्ट्रो वोल्ट। ओके, योर आंसर हैज टू बी इन इलेक्ट्रो वोल्ट। अगर इवन दो इट इज नॉट गिवन दैट फाइंड योर आंसर इन इलेक्ट्रो वोल्ट, यू हैव टू ब्रिंग द आंसर, मीन्स यू हैव टू राइट द आंसर इन इलेक्ट्रो वोल्ट ऑनली। सो आर यू गेटिंग दिस आंसर? इलेक्ट्रो वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए 1.6 इंटू 10^-19 से डिवाइड करना पड़ेगा। सो देखो ना पी सी बाय लैम्ब्डा। एच और सी की वैल्यूज तो आपको पता है ना, कुछ 12.42 इंटू 10^2 या 1.242 किलो इलेक्ट्रो वोल्ट आ रहा है। कैन यू प्लीज टेल मी? कि नहीं आ रहा है? अगर नहीं आ रहा है देन आई कैन सॉल्व इट ऑन हियर। ओके यू आर गेटिंग। एच की वैल्यू आप रखोगे 6.626 इंटू 10^-34, सी की वैल्यू रखोगे आप 3 इंटू 10^8, 1 नैनोमीटर मतलब 10^-9, एंड अगेन ये इलेक्ट्रो वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए आई हैव टू डिवाइड इट बाय 1.6 इंटू 10^-19। ओके सो यू विल बी गेटिंग दिस आंसर। थोड़ा प्लस माइनस डेसिमल पॉइंट में होगा बट इट्स फाइन, दैट इज एक्सपेक्टेड। सो आर यू गेटिंग? 66 ने मुझे थम्स अप दिया। व्हाट अबाउट दी अदर स्टूडेंट्स, यू आर गेटिंग दिस आंसर? ओके ठीक है फाइन। व्हाट अबाउट दी एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन, व्हाट आंसर यू आर गेटिंग? एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन आर यू गेटिंग दिस? 1.5 इलेक्ट्रो वोल्ट। अभी आज पूरे दिन आप लोगों ने ये कुत्ते रखे प्रोफाइल पिक में? यस मैम। यस मैम। नहीं कुछ बोले नहीं कोई? ऐसा तो कुछ नहीं। अच्छा
वजह थी ये रखने की? व्हाट वाज द रीजन? ऐसे ही रख दिया? नहीं मैम, हमारे बैचमेट का ये फेवरेट डॉग था इसलिए। अच्छा हाँ, मतलब और उसको देखना दूसरा पसंद है मैम। देखना, कुछ कंप्लेन नहीं आनी चाहिए वरना सीधा मुझे पकड़ेंगे। क्या आप क्या कर रहे हो बच्चे? ऐसा फोन के लिए कर रहे हैं, प्रोफाइल में कुत्ते रख रहे हैं। ठीक है, लेट अस गो टू द थर्ड सम। इसको मुझे मिनिमाइज करना पड़ेगा। आई थिंक थर्ड सम तो आप लोग कर पाओगे। अरे यार, इसका जस्ट वेट। हाँ, काम ही नहीं कर रहा है। एस्केप चल। सो व्हाट इज द नेक्स्ट सम? द वर्क फंक्शन ऑफ टंगस्टन सरफेस इज 5.4 इलेक्ट्रो वोल्ट व्हेन द सरफेस इज इल्यूमिनेटेड बाई लाइट ऑफ वेवलेंथ 175 नैनोमीटर, द मैक्सिमम फोटो इलेक्ट्रॉन एनर्जी इज 1.7 इलेक्ट्रो वोल्ट। फाइन, फाइंड द प्लैंक्स कॉन्स्टेंट फ्रॉम दिस डेटा। लर्न, ये तो बहुत ईजी आ गया। ई इक्वल टू 5 माइनस 5 0। ओके, ई की जगह पे आपको एच न्यू रखना पड़ेगा, एच सी बाय लेमड़ा रखना पड़ेगा। तो एच सी बाई लैम्बडा इज इक्वल टू 5 प्लस सॉरी, ई इज इक्वल टू 5 माइनस 5 0। एंड एक मिनट, हाँ कुछ गड़बड़ हुई। वर्क फंक्शन इज डिनोटेड बाय 5 0, सो दैट इज 5.4 इलेक्ट्रो वोल्ट। यू हैव अ वेवलेंथ ऑफ 175 नैनोमीटर एंड फोटो इलेक्ट्रॉन एनर्जी इज 1.7 इलेक्ट्रो वोल्ट। खुद कर लोगे? विल यू बी एबल टू डू बाई योर सेल्फ? तो ये होमवर्क में दे दू, बोलो। ट्राई करना, चलो यू ट्राई इट। क्योंकि ये ऐसे वाले सम्स आपने 12th में किए हैं, दैट्स वाई। यस मैम, विल ट्राई। राइट, यू ट्राई इट। आई एम मेलिंग यू दिस पीडीएफ। उसके लिए मुझे आपके नंबर्स ओपन करने पड़ेंगे। मैं वो 5 वाला फॉर्मूला ना, हाँ, 5 वाला फॉर्मूला, वर्क फंक्शन वाला। ईवी जीरो वो पे ईवी देखेंगे, हो जीरो या जाएगा। ईवीएस लिखते होंगे, वही वाला। एम डिवीजन है? नहीं, एन डिवीजन है ना। सो इफ यू विश, इफ यू वॉन्ट, यू कैन लीव। आई एम मेलिंग यू द पीडीएफ। ओके, थैंक यू मैम। या थैंक मैम यू, वो मोमेंटम वेलकम। वाला फॉर्मूला है ना, मैं मोमेंटम इक्वल्स हाँ हाँ बोलो बोलो। मैम, वो जो मोमेंटम वो ऐसे है ना, वो एच सी बाय लैम्डा को एमसी स्क्वायर से इक्वल करके, तो उसमें सी, एक सी तो कैंसिल हो जाएगा और जो एमसी बचता है उसको पी लिख देते हैं और एच बाय लैम्डा हो जाता है अपोजिट। मिला आपको? हाँ मैम, मुझ पर वही रिकॉल करा था, मुझे याद आ गया। अच्छा ठीक है, गुड। एक हाय मिनट, मैम। बाय बाय, टेक केयर।
बाय मैम। बाय बाय, आई एम एंडिंग द मीटिंग, बाय ऑल ऑफ यू एंड टेक केयर।